तो व्हाट्सअप गाइस, वेलकम टू माय चैनल। तो आज हमारे पास दो गाड़ी है, एक 390 और एक 3900। एक स्पोर्ट सेगमेंट में आती है और एक सुपर बाइक सेगमेंट में आती है। तो सबसे बड़ी बात तो दोनों का इंजन कंपैरिजन ही है। 398 सीसी, 948 सीसी, इनलाइन फोर सिंगल सिलेंडर, डुअल डिस्क सिंगल डिस्क। और पावर तो पता ही है इसका, 39 न्यूटन मीटर का टॉर्क और 46 bhp है। और इसका 125 bhp एंड 98 न्यूटन मीटर का टॉर्क है। और प्राइस डिफरेंस देखोगे तो अपने को पड़ती है 3.5 लाख की, और जब मैंने ली थी तो 450 की पड़ी थी मेरे को। और ये 1 लाख एक्स्ट्रा। और ये जो है तो 12.5 लाख की पड़ रही है अभी। और इससे पहले कम थी, लेकिन अभी जीएसटी के चलते रेट बढ़ गया है इसका। और अभी इसमें ड्रैग भी हुआ है, छोटा सा हम लोग ने किया है। और इसका टायर साइज देखे तो 110 आता है और 120 आता है। थोड़ा आगे में ज्यादा डिफरेंस नहीं है, थोड़ा सा डिफरेंस। लेकिन जो बैक साइड का टायर है, ये देख रहे हो, इस बैक टायर सेक्शन की बात करते हैं तो ये Z900 का टायर सेक्शन देखो आप। हाँ, वो नंबर प्लेट को इग्नोर करना। ये Z900 का टायर सेक्शन देखो, 180 का है और ये 390 का है। ये मेरी गाड़ी है नंबर 100। देख रहे हो कितना पतला, 150 सेक्शन है। तो फर्क आप देख सकते हो। अगर ये टायर इसमें डाल दूंगा ना मैं, तो मेरा परफॉर्मेंस जाएगा, माइलेज जाएगा और इंजन काम फेंक देगा। इसके लिए मैंने उसमें टायर डाला नहीं है। और फ्रंट से देखोगे ना तो दोनों गाड़ी आपको एकदम अलग ही फील होगी। ये थोड़ा ऐसा लगता है कि सुपर बाइक सेगमेंट है, और ये ऐसा फील देती है कि पतली है, छोटी है, लेकिन जब ये भागती है ना तो रोड पागल हो जाता है। आदमी जो चला रहा है ना उसको समझ नहीं आ रहा गाड़ी कौन सी चला रहा हो, 390 चला रहा हो, क्या चला रहा हो। कितना वो पावर पीक देती है। और अभी ट्रैक हुआ है तो क्लिप में आगे डालता हूँ। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।